نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وَإِذْ بَوَّأْنَا لِإِبْرَاهِيمَ مَكَانَ الْبَيْتِ أَلَّا تُشْرِكْ بِي شَيْئًا وَطَهِّرْ بَيْتِيَ لِلطَّائِفِينَ وَالْقَائِمِينَ وَالرُّكَّعِ السُّجُودِ وَأَذِّنْ فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ يَأْتُوكَ رِجَالًا وَعَلَى كُلِّ ضَامِرٍ يَأْتِينَ مِنْ كُلِّ فَجٍّ عَمِيقٍ لِيَشْهَدُوا مَنَافِعَ لَهُمْ وَيَذْكُرُوا اسْمَ اللَّهِ فِي أَيَّامٍ مَعْلُومَاتٍ عَلَى مَا رَزَقَهُمْ مِنْ بَهِيمَةِ الْأَنْعَامِ فَكُلُوا مِنْهَا وَأَطْعِمُوا الْبَائِسَ الْفَقِيرَ ثُمَّ لْيَقْضُوا تَفَثَهُمْ وَلْيُوفُوا نُذُورَهُمْ وَلْيَطَّوَّفُوا بِالْبَيْتِ الْعَتِيقِ تمام تعریفیں اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہیں اور بے شمار درود و سلام نازل ہوں اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ پر اور آپ کے اہل و اصحاب پر اور آپ کے متبعین پر۔ اسلام کے پانچ بنیادی ارکان ہیں، ان میں ایک رکن ہے اللہ تعالیٰ کے گھر کعبہ شریف کا حج کرنا۔ جو شخص حرم شریف تک جانے کی استطاعت رکھتا ہو اس کے لیے زندگی میں ایک مرتبہ حج کرنا لازم اور ضروری ہے۔ فریضہ حج کی ادائیگی مسلمانوں کے لیے بہت بڑا درس اور سبق اپنے اندر رکھتی ہے۔ اللہ رب العالمین نے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے اور ان کے بیٹے حضرت اسماعیل سے اپنے گھر کی تعمیر کرائی، تعمیر کے بعد پھر حج کا اعلان کرایا۔ سورہ حج کی یہ چند آیات میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہیں۔ ان آیات میں اللہ رب العالمین کا ارشاد گرامی ہے کہ ہم نے ابراہیم کو جب کعبے کی جگہ انہیں مقرر کر کے دے دی اور اس شرط پر کہ وہ میرے اس گھر میں کو شرک سے پاک رکھیں گے، قیام کرنے والوں، رکوع کرنے والوں، سجود کرنے والوں کے لیے، اور اس کے بعد اعلان کر دیں کہ لوگ اس گھر کا حج کرنے کے لیے پیدل دبلے پتلے اونٹوں پر اور دور دور دراز سے سواریوں پر آئیں، اور چند مقررہ دنوں میں اللہ رب العالمین کو یاد کریں، اس کا ذکر کریں، اور چوپایوں پر اس کا نام لیں۔ یہاں قربانی مراد ہے۔ اس قربانی میں سے بس تم بھی کھاؤ اور فقیروں اور ضرورت مندوں کو بھی کھلاؤ، اور پھر اپنے میل اور کچیل کو دور کر لو، اپنی نظریں پوری کرو اور اللہ تعالیٰ کے قدیم گھر کا طواف کرو۔ ان آیات میں بیت اللہ کی تعمیر، تعمیر کا مقصد بیان کر دیا گیا ہے کہ وہ گھر شرک سے پاک اور نماز، قیام، سجود اور قعود کرنے والوں کے لیے مختص کیا گیا ہے، یعنی وہاں صرف اللہ رب العالمین کا ذکر ہوگا، اس کی یاد ہوگی، اس کی عبادت ہوگی،
और इसी काम के लिए उस घर की तामीर की गई है। लोगों में ऐलान कर दीजिए, वाज़िन फिन्नास बिलहज यातूक रिजालम वाला कुल्ली दामिर यातीन मिन कुल्ली फज्जिन अमीक, के लोग इस घर का हज करने के लिए आए, पैदल चलकर आए, यानी जो करीब के लोग हैं। इसी तरह ऊँटों पर सवार होकर, उस ज़माने में ऊँट ही बेहतरीन सवारी होती थी, और दूर दराज के रास्तों से भी लोग हज के लिए आए। उसी ऐलान के बाद बैतुल्ला का हज शुरू हुआ और आज तक जारी है और क़यामत तक इंशाअल्लाह जारी रहेगा। ये हज का फरीज़ा और हज का अमल, इसके बेशुमार फवाइद हैं, दुनियावी फवाइद भी हैं और उखरवी फवाइद भी हैं। अल्लाह ने इन्हीं आयात में फरमाया, लियशहदू मनाफिया लहुम, तुम आओ उसका फ़ायदा देखने के लिए कि लोगों को किस तरह के फवाइद इस फरीज़े की अदायगी से मिलते हैं। दुनिया के फवाइद भी हैं और आखरत के फवाइद भी हैं। इक्तसादी और कारोबारी फवाइद बेशुमार हैं और इतने फ़ायदे हैं कि जिनसे मुसलमान भी इस्तेफादा करते हैं और गैर मुस्लिम भी, यानी गैर मुस्लिमों को भी उसका फ़ायदा होता है और मुसलमानों को भी। आप थोड़ी देर के लिए हज के तिजारती और इक्तसादी फवाइद पर गौर करेंगे तो आप इस नतीजे पर पहुँचेंगे कि पूरी दुनिया से जो लोग हज के लिए मक्का मुकर्रमा पहुँचते हैं, लाखों की तादाद में पूरी दुनिया से, दुनिया के हर मुल्क से, तो हर मुल्क में ज़रे मुबादला पहुँचता है, करेंसी का फ़ायदा होता है। ये एक फ़ायदा दुनिया के उन तमाम ममालिक को होता है जहाँ से लोग हज के लिए आते हैं। हर शख्स जो आज़िम सफ़र होता है, हज का इरादा कर लेता है और सफ़र की तैयारी करता है, जिसका सफ़र कन्फर्म हो जाता है, वो दो चार पाँच जोड़ी कपड़े ज़रूर बनाता है। पूरी दुनिया में कपड़ों के मील सिर्फ मुसलमानों के नहीं हैं, बेशुमार कपड़ों के कारखाने गैर मुस्लिमों के हैं। एहराम का कपड़ा इस्तेमाल होता है, हर आदमी कम से कम दो अदद एहराम, दो जोड़ी एहराम अपने साथ रखता है। ये एक बहुत बड़ी मार्केट है, बहुत बड़ी मंडी है, जिसका आम इंसानों को, आम लोगों को फ़ायदा पहुँचता है। दुनिया की बेशतर हवाई कंपनियाँ हैं जिनको हज के मुसाफिरों के ज़रिए पैसा मिलता है, कारोबार मिलता है, और बड़ा कारोबार मिलता है कि लाखों लोगों को महीने डेढ़ महीने के अंदर वो उनके मुल्कों से मक्के पहुंचाना, फिर उनको उनके घर पहुंचाना। इसी के साथ आप देखें कि बेशुमार शॉपिंग होती है, अहले मक्का का भी फ़ायदा है, अहले मदीना का भी फ़ायदा है, और मक्के के अतराफ में जो शहर आबाद है, मसलन जिद्दा है, वहाँ के लोग कारोबारी लोगों का भी फ़ायदा है। रेस्टोरेंट, खाने के होटल, उनको बेशुमार आमदनी होती है, रिहाइश के होटल, उनकी बेशुमार आमदनी होती है। अभी पिछले दो सालों में लॉकडाउन की वजह से हाजियों की तादाद हुकूमत ने महदूद कर दी, दो साल पिछले जो गए हैं वहाँ दूसरे ममालिक से कोई आदमी हज के लिए नहीं जा पाया, पाबंदी थी, सिर्फ जो लोग सऊदी अरब में मुकीम हैं उन्हीं के लिए, महदूद लोगों के लिए इजाज़त थी। आपने देखा होगा, पढ़ा होगा, और जिन लोगों को कारोबारी मामला से दिलचस्पी है वो जानते हैं कि दुनिया में कितना बड़ा खसारा लोगों को, कितना बड़ा नुकसान पहुंचा है, ख़ास तौर पर हवाई कंपनियों को, होटल मैनेजमेंट, होटल के का जो पूरा एक सिस्टम है उनको, और इसके अलावा उनसे मुलहिक जितने लोग हैं, और ये पूरा कारोबार एकदम दो साल तक बंद रहा और कितने लोग बेघर हो गए, कितने लोग कारोबार से बिल्कुल एकदम महरूम हो गए। और ख़ुद जो लोग अभी रमज़ान में गए हैं उम्रे के लिए, उन्होंने देखा, यकीनन देखा होगा कि बड़ी बड़ी मार्केटें खाली पड़ी हैं, लोग दुकानें खाली करके चले गए, ख़वातीन बुरके बहुत खरीदती हैं, बुरके की मार्केटें बंद, दुकानें खाली करके लोग चले गए। तो ये सूरत हाल हुई है पिछले दो सालों में।
तो लोगों पर कारोबार की मार पड़ी है और बहुत से लोग कारोबारी नुकसान और खसारे के अंदर आ गए, लेकिन अब अल्लाह ताला ने हालात तब्दील किए हैं और दुआ करें अल्लाह ताला इस वबा को दूर कर दे और मुकम्मल तौर पर लोग आज़ादी के साथ अपने तमाम कामों को, अपने कारोबार को और अपने हलाल रोज़ी को अंजाम दें। तो हज के दुनियावी एतबार से आप गौर करेंगे तो बेशुमार माली फवाइद हैं जो लोगों को पहुँचते हैं और इसमें कोई तख़सीस नहीं है, हिंदू को भी पहुँचता है, मुस्लिम को भी पहुँचता है, गैर मुस्लिम भी फ़ायदा उठाते हैं और मुसलमान भी फ़ायदा उठाते हैं। कितने बैग बनते हैं, कितनी अटैचियाँ बनती हैं, कितने ब्रीफकेस बनते हैं, कितना कुछ सफ़र के लिए आदमी तैयारी करता है, खाने पीने की अशिया बहुत सारी आदमी अपने साथ लेकर जाता है। तो इस एतबार से आप एक एक चीज़ पर अगर आप गौर करेंगे तो बेशुमार दुनियावी माली फवाइद हैं फरीद हज की अदायगी के नतीजे में। ये तो दुनियावी फ़ायदे हो गए, उखरवी फ़ायदा, आखरत का फ़ायदा और हज की का पैगाम क्या है, हज का दर्स क्या है, हज क्या सिखाता है, उस पर भी गौर करने की ज़रूरत है। हज का पैगाम तौहीद का पैगाम है, फरीद हज की अदायगी हज तौहीद का अकीदा सिखाती है, तौहीद का अकीदा मजबूत करती है, अगर लोग इस पर गौर करें और इस पर समझें। लेकिन हालत क्या है, काबे किस मुंह से जाओगे गालिब, ये गालिब ने कहा था, किस मुंह से जाओगे, यहाँ कब्रों पर सर झुका रहे हो, कब्रों पर तवाफ़ कर रहे हो और नमाजों में इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन पढ़ते हो और फिर जाकर कब्रों पर सर भी झुकाते हो, उनसे औलादे और रोजी मांगते हो, बरकत तलब करते हो और फिर काबे की तरफ भी जाते हो। तो लोगों का हाल ये है, अल्लाह ताला तौफीक दे मुसलमानों को कि वो शिर्क से बचें और शिर्क अकबर से, शिर्क असगर से, दोनों से बचें और अकीदे तौहीद को अमली तौर पर इख्तियार करें। तो हज अकीदे तौहीद की तालीम देता है। आप देखें हर जगह अल्लाह रब्बुल आलमीन की किबरियाई का ऐलान है। आदमी जब हज के लिए निकलता है और मीकात पहुँच कर, मीकात कहते हैं उन मकामात को जहाँ से हज का इरादा रखने वाला, उम्रे का इरादा रखने वाला एहराम के बगैर गुजर नहीं सकता, उसे वहाँ से एहराम पहनना है, हज या उम्रे की नियत करनी है, उसी वक्त से तौहीद का ऐलान होता है, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक, इन्नल हमद वन निअमत लक वल मुल्क ला शरीक लक। ये कलमा तौहीद है, अल्लाह को पुकारता है बंदा, ऐ अल्लाह हाजिर हूँ, लब्बैक मैं हाजिर हूँ, अल्लाहुम्मा लब्बैक ऐ अल्लाह मैं हाजिर हूँ, ला शरीक लक लब्बैक तेरा कोई शरीक नहीं मैं हाजिर हूँ, इन्नल हमद वन निअमत लक वल मुल्क तमाम तर तारीफें, तमाम नियमतें और ये पूरी कायनात तेरी ही है, तू ही इसका मालिक है, ला शरीक लक तेरा कोई शरीक नहीं। ये तौहीद का कलिमा है, ऐलान तौहीद है कि हम अल्लाह ताला के अलावा किसी को इबादत के लायक नहीं समझते, अल्लाह ही इबादत के लायक है और उसी के घर की ज़ियारत के लिए हम निकले हैं, इसीलिए ऐलान कर रहे हैं, अल्लाह मैं हाजिर हूँ, अल्लाह मैं हाजिर हूँ, तेरा कोई शरीक नहीं है। ये तौहीद की तालीम शुरू हो गई, ऐलान तौहीद हो गया। उसके बाद जब आदमी मक्के पहुँचता है, तवाफ शुरू करता है तो अल्लाहु अकबर कहता है, बिस्मिल्लाह पढ़ता है, बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर, तवाफ के हर चक्कर की इब्तदा अल्लाहु अकबर से करता है, किसी गैर का नाम नहीं लेता, अल्लाहु अकबर अल्लाह सबसे बड़ा है, अल्लाहु अकबर का माना अल्लाह सबसे बड़ा है, अल्लाह से बड़ा कोई नहीं है, अल्लाह के बराबर कोई नहीं है, अल्लाहु अकबर। जहां जाएगा हाजी, जिस रुकन को शुरू करेगा, सफा मरवा की सही करेगा, वहां तकबीरात पढ़ेगा, वहां अल्लाह ताला की तौहीद का की शहादत देगा। इसी तरह टंकरियां मारता है आदमी, रमी जमरात जिसे कहते हैं, हज के वाजिबात में से है, कंकरियां मारता है तो वहां भी अल्लाहु अकबर कहता है, हर कंकरी पर अल्लाहु अकबर,
अल्लाह अकबर कहकर किनकरी फेंकता, तो पूरे अमल में पूरे जितने भी आमाल हैं हज के, हर जगह तौहीद ही तौहीद है। अल्लाह रब्बुल आलमीन की किबरियाई और बड़ाई का ऐलान है, अल्लाह की वहदानियत का ऐलान है, अल्लाह रब्बुल आलमीन के खालिक व मालिक होने का ऐलान है, अल्लाह के मुश्किल कुशा और हाजत रवा होने का ऐलान है। तो मेरे भाइयों, हज को जाने वाले इस अकीदे को अपने दिल से और अमली तौर पर कबूल करें और इस पैगाम को समझें कि इस फरीदे का, इस इबादत का पैगाम क्या है। यूं तो आप नमाज को देखें, नमाज भी तौहीद की तालीम देती है। नमाज की इब्तदा कहाँ से? अल्लाहु अकबर, अल्लाह सबसे बड़ा है। नमाज के अंदर भी कई मरतबा अल्लाहु अकबर कहा जाता है। नमाज के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ही से दुआएं की जाती हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन ही को पुकारा जाता है, सुभान रब्बियल आला, सुभान रब्बियल अज़ीम, रुकू सुजूद में बंदा कहता है, तशहुद में अल्लाह ताला की तौहीद की गवाही देता है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद व सलाम पढ़ता है। ये भी तौहीद की तालीम है। तौहीद की तालीम है कि बंदा एक उम्मती अल्लाह से नबी के लिए रहमत व बरकत की दुआ कर रहा है, नबी के लिए सलामती की दुआ कर रहा है, तो दुरूद शरीफ भी तौहीद की तालीम देता है। तो मेरे भाइयों, नमाज पूरी की पूरी तौहीद की तालीम देती है, पूरी की पूरी नमाज से तौहीद का दर्स मिलता है। इसी तरह आप दीगर इबादात पर भी गौर करेंगे तो आपको वहाँ भी अल्लाह रब्बुल आलमीन की किबरियाई का इल्म होगा। आप ज़कात देते हैं तो वहाँ भी ये हुक्म दिया गया है कि अल्लाह की रजा के लिए ये काम करो, इखलास होना चाहिए उसमें भी, और अल्लाह के लिए ये पैसा गरीबों तक पहुँचा दो, अल्लाह की खुशनूदी के लिए, वहाँ भी अल्लाह की खुशनूदी और अल्लाह की रजा मतलूब होती है। तो इसलिए मेरे भाइयों, इसी तरह रोज़ा है, तो जितनी भी इबादात हैं वो सारी की सारी तौहीद सिखाती हैं, तौहीद की तालीम देती हैं। इसी तरह फरीदे हज हमें सुन्नत की इत्तबा और शरीयत की इत्तबा का दर्स देता है। हज का फरीदा सुन्नत की इत्तबा का दर्स देता है। इसी तरह नमाज में आप देख लें, आदमी जब नमाज शुरू करता है, अल्लाहु अकबर कहा उसने, हाथ बांध लिए, तो अब उसके लिए खाना पीना जायज नहीं है। अगर कोई आदमी दौरान नमाज खाए पिएगा तो नमाज टूट जाएगी, हालांकि हलाल चीज़ें उसके सामने हैं। इसीलिए यह हुक्म है कि अगर आपको शदीद भूख लगी है और इधर जमात तैयार है तो पहले खाना खा लो फिर नमाज पढ़ो। खाना भी तैयार है, भूख भी लगी हुई है, तो आपका दिल नमाज में नहीं लगेगा, पहले खाना खा लो, पेट भर लो, उसके बाद नमाज पढ़ो। हालत नमाज में खाना नहीं खा सकते, नमाज टूट जाएगी। हालांकि सारी हलाल चीज़ें आपके दस्तरखान पर हैं, लेकिन उन हलाल चीज़ों को खाना दौरान नमाज ममनू है। ये क्या सिखाया जा रहा है? ये सिखाया जा रहा है कि जब हम जैसा कहें ऐसा करो। अगर हम तुम्हें किसी वक्त में हलाल कामों से रोके तो तुम्हें रुकना है। हराम से तो हमेशा आदमी को रुकना ही होता है, लेकिन हम तुम्हें कभी कभी कुछ वक्फे के लिए हलाल चीजों से भी रोकेंगे, तुम्हें रुकना है। यह है इत्तबा, यह है कहना मानना, यह है प्रैक्टिस कराना। ये रोजाना 5 मरतबा आदमी करता है, लेकिन इसके बावजूद उसको समझ नहीं, समझता नहीं इन चीजों को। हम में से अक्सर लोग वो हैं कि जो नमाज बस आकर गर्दन से एक बोझ, एक फरीजा उतारने वाली बात होती है, बाकी नमाज के अंदर डूब कर नमाज नहीं पढ़ते, नमाज की गहराई को नहीं समझते हैं, नमाज के दर्स को नहीं समझते हैं, नमाज की तालीम को नहीं जानते हैं। इसी तरह मेरे भाइयों, फरीदे हज है, एहराम आपने पहन लिया, कपड़े उतार दिए, सारे कपड़े सिले हुए बदन से उतार देंगे, अब 2 चादरें बदन पर हैं, दुनिया से, सारी दुनिया से आने वाले लोगों को यही करना और इन 2 चादरों ही में रहना जब तक अरकान की अदायगी नहीं होती। अब कई चीजें हराम हो गई, हलाल थी हराम हो गई। बीवी जिससे निकाह, जो आपके निकाह में है, उससे सोहबत हलाल है, लेकिन अब हराम कर दी गई। एहराम की हालत में आप बीवी से सोहबत नहीं कर सकते, अगर ऐसा करेंगे तो एहराम टूट जाएगा, हज उमरा फासिद हो जाएगा,
थोड़ी देर के लिए, कुछ दिनों के लिए, कुछ घंटों के लिए रोक दिया गया कि नहीं ये काम नहीं करेंगे आप। शिकार करना हलाल है, शिकार ममनू करार दे दिया गया मुहरिम के लिए जो एहराम बांधे हुए, कि नहीं साहब आप शिकार नहीं कर सकते, निकाह भी नहीं कर सकते, रिश्ता आपका हो गया। अब आपके घर वालों की ख्वाहिश है कि बेटे का निकाह हरम में उस हालत में करूं कि वो एहराम में हो, बेटा एहराम की हालत में हो और हरम में मौजूद हो, लड़की वाले भी इसी यही ख्वाहिश रखते हैं, तो उस हालत में निकाह भी जायज नहीं। हाँ जब एहराम की पाबंदियां खत्म हो जाएंगी, उम्रे से फारिग हो जाए, हज से फारिग हो जाए, मुकम्मल हलाल हो जाए, एहराम की पाबंदियां खत्म, तब निकाह हो सकता है। हरम में निकाह कर ले आप, कोई मसला नहीं, लेकिन हालत एहराम में निकाह करना भी जायज नहीं, वो निकाह होगा ही नहीं, मुनक़िद नहीं होगा। तो इसलिए कुछ जायज और हलाल चीजों को भी कुछ वक्त के लिए रोक दिया, नहीं आप नहीं करेंगे। आप देखें आदमी अरफात में होता, मगरिब तक उसे अरफात में रहना, लेकिन और मगरिब के बाद उसे मुजदलिफा के लिए निकलना। जो लोग हज के लिए जा रहे हैं उस मसाइल अच्छी तरह सीख कर जाए और इन सारे मकामात के नाम भी याद करके जाए, मैदान अरफात है एक मैदान, है मुजदलिफा है एक मैदान, है मीना है, इन मकामात पर ठहरना है, कहीं पूरी रात बितानी है, कहीं कई दिन गुजारने हैं, कहीं कुछ घंटे गुजारने हैं। मगरिब की नमाज सूरज गुरूब होते ही पढ़ना जरूरी है, अल्लाह ने फर्ज किया है, लेकिन हज करने वाले को हुक्म दिया गया है कि मगरिब के वक्त गुरूब होते ही तुम्हें अरफात छोड़ देना, निकलना है यहां से, और मगरिब की नमाज नहीं पढ़नी। मगरिब कहां पढ़नी है? मुजदलिफा पहुंचकर कुछ किलोमीटर का सफर करो, मुजदलिफा के नाम से जो मकाम है वहां जाओ, वहां मगरिब पढ़ो, फिर इशा पढ़ो। रोक दिया नमाज से, अल्लाह का हुक्म है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका है, तो फर्ज नमाज को मौखर करने का हुक्म दे दिया गया, और खुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसा किया। अरफात में आपने ऐसा ही किया, खुतबा इरशाद फरमाया, अजान दिलवाई हजरत बिलाल से, फिर दो रकतें जोहर की पढ़ी, और अभी असर का वक्त शुरू भी नहीं हुआ था, जोहर ही का वक्त था, उसके फौरन बाद दूसरी इकामत कहलवा कर दो रकतें असर की अदा कर, और उसके बाद गुरूब तक फिर दुआ में मशगूल रहे, तो असर की नमाज मुअज्जल हो गई, नहीं पहले अदा कर ली, अभी वक्त भी नहीं आया है। जोहर के फौरन बाद असर की नमाज नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अदा फरमाई, हालांकि कुरान ये कहता है इन सलात कानत अलल मुमिनीन किताबन मौकूता, अल्लाह ताला ने मोमिनीन पर नमाज को वक्त मुकर्ररा में फर्ज किया है, नमाज के वक्त मुकर्रर कर दिए हैं कि जवाल के फौरन बाद जोहर का वक्त होगा, जब हर एक चीज का साया उसके बराबर आ जाए जोहर का वक्त खत्म हो जाएगा, असर शुरू हो जाएगी, जब गुरूब हो जाए तो मगरिब शुरू हो जाएगी, और जब आसमान के किनारों से सुर्खी गायब हो जाए तो इशा शुरू हो जाएगी तकरीबन एक घंटा सवा घंटे के बाद। तो ये अवकात मुकर्रर है नमाज के, लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अरफात के मैदान में असर को पहले अदा कर लिया जोहर के फौरन बाद, तो अब सारे उम्मतियों के लिए उसवा बन गया, यही नमूना बन गया, यही सुन्नत करार पाया कि जो आदमी अरफात में नौ दिल हिज्जा को मौजूद है हज के इरादे से हज कर रहा है, उसे चाहिए कि वह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तबा में फौरन जोहर के बाद असर की भी दो रकतें अदा कर लें, और चार नहीं पढ़ी दो रकतें आपने पढ़ी, और मगरिब जाकर मुजदलिफा में पढ़ी जबकि मगरिब का वक्त अरफात में हो चुका था। तो ये प्रैक्टिस कराई जा रही है, तरबियत दी जा रही है कि मुसलमानों तुम्हारा काम है इत्तबा करना, मुस्लिम का माना है फरमा बरदार, किसका फरमा बरदार? अल्लाह उसके रसूल का फरमा बरदार। तो अगर तुम सही माना में मुस्लिम बनना चाहते हो तो जब जैसा हम करने को कहें उस तरह करो, जिस तरह इबादत करने को कहें, जिस वक्त में कहें, जब कहें, जिस कैफियत के साथ कहें, उसी तरह तुम्हें इबादत करनी है। तो ये तरबियत दी जा रही है अल्लाह और उसके रसूल की इताअत की कि तुम्हें इस इबादत के अंजाम देने के बाद भी जो तुम्हारी जिंदगी है उसमें तुम्हें अल्लाह रब्बुल आलमीन की इबादत करनी है।
और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़े के मुताबिक करनी है, ज़िंदगी नबी अलैहि सलाम के उसवे की रोशनी में गुजारनी है। तो इसलिए मेरे भाइयों, ज़रूरत इस बात की है कि हम इन इबादात से समझें कि हमें क्या तालीम मिल रही है, हमें क्या दर्स मिल रहा है, क्या पैगाम मिल रहा है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत, आपकी पैरवी, आपकी इताअत हम मुसलमानों के लिए लाजिम और ज़रूरी है, और ये नजात का बुनियादी नुक्ता है। इसके बगैर नजात नहीं है, अल्लाह की खुशनूदी हासिल नहीं होगी, गुनाहों की माफ़ी नहीं होगी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी के बगैर। इसलिए मेरे भाइयों, असल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत और आपके साथ अकीदत का मतलब और माना यही है कि हम दुनिया में तमाम उमूर में, दुनिया की ज़िंदगी के तमाम मामलों में मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तबा करें, आपके उसवे हसना को अपने सामने रखें। आजकल जो माहौल चल रहा है, जिस तरह के हालात हैं, आप सब वाकिफ हैं, मुल्क में क्या माहौल है और किस तरह की खबरें आ रही हैं। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन की गई, मेरे भाइयों ये कोई नया वाक़ नहीं है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन, आपकी शान में बेअदबी आपके हयात तैयबों से हो रही है। जब आपने नबूवत का ऐलान किया, अल्लाह की तौहीद की तरफ लोगों को बुलाया, उसी वक्त से आपके रिश्तेदारों ने, कुराबतदारों ने, आपके शहर के लोगों ने, आपके पड़ोसियों ने आपकी इहानत की, आपकी तौहीन की, आपको सताया। लेकिन मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब में क्या किया, हमारे सामने वो उसवा होना चाहिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में कोई वाकया गुस्साखाना कहीं भी रोनुमा होता है तो उसमें कोई शक नहीं है कि मुसलमानों के दिलों को दुख होता है, और एक फितरी चीज़ है, ईमान का तकाजा। लेकिन इन हालात में भी हमें अपने नबी का उसवा, नबी का तरीका सामने रखना, जज्बाती नहीं होना और इस तरह का कोई रिएक्शन नहीं दिखाना है कि जो हमें हमारे दीन से दूर कर दे, हमें हमारे नबी के तरीके से दूर कर दे। इस तरह का कोई रिएक्शन हमारी तरफ से नहीं होना चाहिए। हमारा काम तो यह है कि हम ऐसे हालात में सब्र और इस्तकामत का सबूत दें, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उसवे हसना पर अमल करें और सब्र का दामन हाथ से न छोड़ें, और दीन पर इस्तकामत के साथ जमे रहें और सुन्नत की पैरवी करें, सुन्नत की इशाअत करें, सुन्नत को फैलाएं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैगाम की को लोगों तक पहुंचाएं, आपकी हिदायत को लोगों को बताएं, आपके फरामीन की इशाअत करें, और आपने जिन अखलाक फाजिला का दर्स दिया है, जो हिदायत आपने दी हैं ज़िंदगी गुजारने की, उनको लोगों तक पहुँचाएँ। ये हमारा काम है, हाय हो नारेबाजी करना ये काम नहीं है हमारा, और ना ही इसमें पढ़ना चाहिए और ना ही जज्बाती होना चाहिए। ठेस पहुंचती है यकीनन, ये फितरी बात है, ईमान का तकादा है। लेकिन मेरे भाइयों, ये भी ईमान का तकादा है कि हमें अपने नबी के उसवे को सामने रखना है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 13 साल मक्के में रहे नबूवत के ऐलान के बाद। 13 सालों में जितनी तकलीफ़ें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहुँची हैं, दुनिया की किसी शख्स को नहीं पहुँची। सबसे ज़्यादा मुसीबतें, परेशानियाँ, दिक्कतें, तकलीफ़ें हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बर्दाश्त की हैं, लेकिन जवाब में कोई हमला नहीं किया, जवाब में कोई इकदाम नहीं किया। अल्लाह ताला से उस कौम की हिदायत के लिए दुआ फरमाते रहे, जिस कौम ने आपको ज़ख्मी किया उस कौम को हिदायत की दुआ उसके लिए करते हैं। اللهم اهد قومي فانهم لا يعلمون, अल्लाह इस कौम को हिदायत दे, जानते नहीं, इन्हें पता नहीं है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तकलीफें बर्दाश्त की, सब्र किया और अपनी दावत को नहीं छोड़ा, अपने मिशन को नहीं छोड़ा, उस पर मुस्तकिल काम किया, रात दिन काम किया। यही उसवा है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यही तरीका है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कि हम अपने दीन पर मजबूती से कायम रहें और इस दीन को फैलाएं, इस दीन को बताएं, लोगों तक पहुंचाएं। यह है इस्लाम,
ये है मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये है आपका, आपकी जिंदगी, ये है आपका उसवा हसना, ये काम हमारे करने का जो हम नहीं कर रहे हैं, जिससे हम बहुत दूर हैं। हमने समझ लिया कि नारे लगा दो, जज्बाती बयान दे दो, और ऐसे मौके पर कितने लोग तो चमकने के लिए भी काम करते हैं। अखबारी बयान जो आजकल आते हैं, छोटे छोटे लोग मोहल्लों में लेटर हेड लिए बैठे हैं, वो बड़ी बड़ी तंजीमें बनाकर मुल्क की सतह पर वो अपना मशहूर होने के लिए करते रहते हैं। तो इसलिए मेरे भाइयों, सब्र व इस्तकामत से काम लें और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को, आपके उसवा हसना को अपने सामने रखें। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी किसी गाली के जवाब में गाली नहीं दी, और इसीलिए कहा था किसी शायर ने, सलाम उस पर कि जिसने गालियां खाकर दुआएं दी, सलाम उस पर कि जिसने गालियां खाकर दुआएं दी। ये है नबी अलैहिस्सलाम का उसवा, ये है आपका तरीका। तो मेरे भाइयों, हम जज्बाती ना हो और किसी भी तरह के इश्तियाल का शिकार ना हो। मुखालिफ इसी का इंतजार कर रहा है कि आप सड़कों पर आए और फिर उसके बाद कार्रवाई हो, पकड़े जाएं, बंद किए जाएं, गोलियां चलाई जाएं, वो यही चाहता है मुखालिफ, और हम उसी के लिए तैयार बैठे रहते हैं। तो होश से काम लें, हिकमत से काम लें, और अच्छी सोच और समझ से काम लें, और दीन की रोशनी में अपनी सोच और समझ को करें, और दीन की रोशनी में ज़िंदगी गुजारने की कोशिश करें। अल्लाह मुझे भी और आपको भी तौफीक अता फरमाए। अकूलु क़ौली हाज़ा व अस्तग़फिरुल्लाह लि व लकुम व लिसाइरिल मुस्लिमीन फ़स्तग़फिरूहु इन्नहु कान